मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं दिल्ली एनसीआर का नंबर 1 सर्विस सेंटर सूरज कंप्यूटर्स। आज हमारे पास ये एप्पल का लैपटॉप आया है जिसका मॉडल है A1466। हमें मॉडल कहाँ से मिलता है? यहाँ से हमें मॉडल मिलता है। इसके बैक साइड में मॉडल लिखा होता है, तो वहाँ पे ये मॉडल लिखा होता है इसमें। तो हम आपको दिखाते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है। इसमें ये डेड में है। जब हम इसे ऑन करते हैं, इसमें चार्जर लगा रहे हैं, चार्जर पे लाइट तो आ रही है पर हमारी मशीन ऑन नहीं हो रही है जब हम इसे ऑन कर रहे हैं। तो इसमें प्रॉब्लम मदरबोर्ड में होती है, तो हम वही खोल के आपको दिखाएंगे क्या होता है। ये आप देखोगे इसका मदरबोर्ड है, इसमें एसएसडी ये है, ये बैटरी होती है, बहुत छोटा सा कॉम्पैक्ट बोर्ड होता है। तो इसमें पावर सेक्शन में प्रॉब्लम है। इसे चेक कर रहे हैं कि हमारे इस पे डीसी पे बोल्ट आ रहे हैं। हमारे ये 16 वोल्ट आ रहे हैं, चार्जर के जो 16 वोल्ट होते हैं। और तो इसके आगे पावर सेक्शन में प्रॉब्लम है, इसके डीसी सेक्शन